नमस्कार दोस्तों, मैं मुकेश वर्मा। आप देख रहे हैं मेडिसिन किंग और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं दोस्तों बेनाड्रिल डीआर का रिव्यू। दोस्तों आज हम इसकी कंपनी के बारे में बात करेंगे, इसका क्या एमआरपी है, ये दोस्तों कौन कौन से काम आता है सिर्फ, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट है उसके बारे में जानेंगे दोस्तों। उससे पहले दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि मेरी आने वाली वीडियो का नया आपको अपडेट मिल सके। चलो दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करते हैं। दोस्तों चलो हम इसके कंपनी के बारे में बात करेंगे, कौन सी कंपनी का ये ड्राई सिरप है दोस्तों। और ये देखिए इसकी कंपनी है दोस्तों। दोस्तों इस सिरप को जॉनसन जॉनसन कंपनी बनाती है। इसके दोस्तों और भी प्रोडक्ट आते हैं, जैसे पाउडर वगैरह भी आते हैं, ऑयल वगैरह भी आते हैं। उसी कंपनी का दोस्तों ये सिरप है। यहाँ पर भी देखिए दोस्तों इसकी ब्रांडिंग है बेनाड्रिल की। दोस्तों ये एक एथिकल प्रोडक्ट है, आपको दोस्तों किसी भी केमिस्ट शॉप पे इजीली मिल जाएगा। दोस्तों इसके कंटेंट पे नज़र डालें तो दोस्तों इसमें है डेक्सोमिथारफॉर्म हाइड्रोक्लोरोमाइड सिरप। दोस्तों ये इसका फार्मूला है और ये दोस्तों ड्राई कफ के लिए है दोस्तों, ड्राई कफ एक्टिव रिलीफ इस पे लिखा भी हुआ है दोस्तों। चलो हम और इसके यूज़र्स के ऊपर बात कर लेते हैं, कौन कौन से यूज़र्स में आता है दोस्तों। दोस्तों पेशेंट को किसी तरह की या सूखी खांसी आ रही हो बार बार, या जुकाम हो दोस्तों, तो उसमें बहुत ही इफ़ेक्टिव है। या दोस्तों गले में खराश हो तो उसमें भी बहुत इफ़ेक्टिव है। देखिए दोस्तों यहाँ पर भी मेंशन किया गया हो सूखी खांसी और गले की खराश के लिए। ये इजीली दोस्तों कोई भी पेशेंट इस सिरप को परचेज़ कर सकता है। दोस्तों ये 50 ml में भी आता है, 100 ml में भी आता है। दोस्तों काम दोनों एक जैसा ही करते हैं। और दोस्तों हम इसके यूज़र्स के बारे में जानेंगे। और दोस्तों जैसे कि आमतौर पर किसी भी तरह का संक्रमण इन्फेक्शन हो जाता है तो उसमें बहुत अच्छा काम आता है। या आपको दोस्तों फ्लू है तो उसमें बहुत इफ़ेक्टिव ये सिरप है। दोस्तों ये आपको थोड़ी बहुत ही खांसी है, या दोस्तों या सर्दी है, या दोस्तों आपको काली खांसी आती है, सूखी खांसी आती है, तो उसमें बहुत इफ़ेक्टिव ये सिरप है। दोस्तों आपको ये सिरप लेने से बस 5 मिनट में ही राहत राहत मिल जाएगी। और दोस्तों ये सब आपको इजीली केमिस्ट शॉप पे मिल जाएगा दोस्तों। दोस्तों ये सिर्फ वीडियो आपकी नॉलेज के लिए है। दोस्तों ये इसको डॉक्टर की सलाह के बिना बिल्कुल यूज़ ना करें, ये सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर लें दोस्तों। धन्यवाद।